मम्मी और चिंटू के पीछे एक चीता पड़ जाता है। तभी मम्मी गहरी खाई में कूद जाती है और मम्मी की मृत्यु हो जाती है। तभी चिंटू पर एक बच्चे की नजर पड़ती है और वह चिंटू को अपने साथ ले जाता है और उसके सिर पर कैप लगाकर उसे एप्पल तोड़कर दे देता है और चिंटू एप्पल को खाने लगता है। तब तक छोटा बच्चा चिंटू के लिए कुछ फिश पकड़ कर लाता है और उन्हें फ्राई कर दोनों खाकर सो जाते हैं। सुबह होते ही दोनों नदी में मस्ती करते हैं, लेकिन उसी समय चिंटू को अपनी मम्मी का लॉकेट दिखाई देता है और लॉकेट को हाथ में लेकर बहुत दुखी होने लगता है। तभी छोटा बच्चा मम्मी को धपना देता है और चिंटू रोने लगता है। तभी मम्मी ऊपर से चिंटू को देख रही होती है।